जय जगन्नाथ जय शंभु सांग मैंने आशा करछि आपण माने भले थे मत हल्का फुल्का मन पकाउे फास्ट जोटा देखिले से कमेंट बॉक्स में निश्चय लिखिदेवे। ओडिशा एंट्री कला होगा गोटे 45 आसी गोटे मस्टार पीदेली मस्टार पी देकी से बाहरी गली आगू टे गलापर गोटे पेट्रोल पंप रहीगली पेट्रोल पंप रही पीवा पानी भरिया पीवा पानी फुल कर देकी से पुणी बाहरली भाई डीजे गीत बजे बजे कर सारापर से बाहरली दक्षिणा पकईदेली बड़ घाटे दक्षिणा पकई आसला बेलू पाँतिया होगा टोलगेट पाखे पहुँचला बेलू गरमा गरम चाह पीदेली कहीं निद आस पाँतियारू खोर्धा पास कर भुवनेश्वर पास कर कटक नदीर नाटा तो मोर मन पड़नी आसी पहुँच जाइली ओएमपी छक्कर पूरा राइड कर पारादीप रोड को बुलेदेली गाटा बुले देकी पूरा एंट्री करदेली जयपुर छक पास पाखापाखी पहुँची पास कर सारा गोटे पेट्रोल पंप रही तेल पकड़ा टांकी फुल कर घिरकिच कर स्टेरिंग बुलेकी आगू बाहरी गोटे किलोमीटर थिला अनलोडिंग पॉइंट गाड़ी लगेदेली लेट नक पालरसी खोलीदेली मुझे पलि आसती दुकान को सर्फ सेम्पू नापी गाधा पाधे पूरा फ्रेश होगली फ्रेश होगी धूप देदेली भगवान को मुंडियाटे मारदे कपड़ा पतर पिंधि आसी देखला गाड़ी मोर अधा अधी खाली होगा मु लेट न करी खाया पलि आसली पाख होटेल को आसिक सादा मिल्स मगेदेली देदनादन बजे सारा पलि आसती गाड़ी की आसिक देखला पूरा खाली होगा आज शोया मिलनी पतर खाली करने बापा मानू धरी पलि आसती पतर खाली होगा तुरंत खाली हो सारापर गाड़ी नहीं लगेदेली से जोड़ी रखीदी भड़ा भड़ा क्लीयर है बाहर तो मुझे बुलाबुली करने आसली गरमा गरम चाह टे बजेदेली संध्या हो जाता फास्ट जोड़ी खाली करदेली से आसी से भाई सहित कथबार्ता हो सारापर मुझे पलि आसली गाड़ी की गाड़ी आसी कीर्तन कली भड़ा पैसा मिलगला घिरकिच कर स्टेरिंग बुले देकी बाहरी गली टिके आगू गलापर भाई संध्या हो जाता अंधार हो जाता अंधार हो गला मु ग्लास फ्लास पोछा रखीदी आ दुईटा फॉलोअर्स भाई देखा ये भल पाइबा दौर सब भाई मानू धन्यवाद से भाई मान सहित कथबार्ता हो बाहरी गली आसी पहुँच गली ओएमपी छकरे एथर आ कटक आड़े ना एथर ब्रह्मपुर आड़े गाड़ी मोड़देली कहीं खाली गाड़ी मुझे ब्रह्मपुर जी मोर आंध्रा नेक्स्ट लोडिंग पहुँच जाइली मु पंडित ढाबारे पहुँची खाଇବା मगई देदनादन खाईदेली खाई सारापर बाहर भी मिसिबा गोटे नेक्स्ट वीडियो रे जय जगन्नाथ जय शंभु।